सो गुड इवनिंग गाइस, वेलकम बैक टू द चैनल। मेरे दोस्त को मिलाता हूँ आगे तरफ जो टनल है मैं दिखा देता हूँ। अभी पूरा लाइन क्लियर हो गया। गुड न्यूज़ फॉर एवरीवन, यू नो। कुछ दिनों के बाद पैसेंजर ट्रेन आना शुरू हो जाएगा। कल जीएम ना कुछ वो चेक करने के लिए आएगा, बोला था हाफलोंग से बदरपुर तक, तो उसका बाद ठीक होने से ट्रेन चालू हो जाएगा। सो यहाँ का जो टनल दिखा देता हूँ मैं अभी। तो ऐसा कुछ है। आज भी एक पैसेंजर ट्रेन आया था, सो शायद वहाँ पर भी है अभी तक वो। सो गाइस देखो, यहाँ का रेलवे स्टेशन का पास वाला टनल कातराना टनल है, इधर का टनल 2015 ओए 3200 चला ठीक ना वो इतना दूर है। 3235 मीटर है टनल लेंथ। बाप रे, इतना लंबा है। हाईवे इंडियन में लौटा। तो चलो, ये मेरा दोस्त है। 이거 하딩게 잡아 우리 하딩게 상만에 삼을 가가 우리 잡았다 이거라 हारना सामने खाना कितना सुंदर है। देखो आगे तरफ का नजारा। हल्दा लड्डा करे हैं रबो सब मेरे गाड़ी नुम को मजेदार ट्रॉली चाय दिखाओ ना आगे फलाना मतलब तो अच्छे आराम से ना बा। So guys, तो स्टेशन में तो मैं रोज दिखा देता हूँ। ये देखो यहाँ क्या रखा हुआ है, ट्रॉली शेड। ट्रॉली रखने का जगह, गाड़ी भी दिखेगा इस अंदर में। जज देखो अंदर में ट्रेवलर है, ट्रॉली। मैं इसी का ही बात कर रहा था थोड़ा आगे में। ये जो ट्रेन है ना वो डायरेक्ट बदरपुर से आया हुआ बोला, तो साथ में कुछ पैसेंजर्स और वगैरह भी लेके आया था। WDZ4 वो मतलब नाजिम WDZ4 मतलब नाजिम से। सो गाइस देख लो ट्रेन का नज़ारा, स्टेशन का नज़ारा। फोन उभर ना पड़े, डोनेशन है ना। WD4D WD4D नीचे बता दे इसको नहीं 12 मायूरी हो रहा है 12 भाई साहब देखो इधर इतना सुंदर नजारा को। आज लास्ट होगा। बहुत सारे लोग काम कर रहे हैं अभी भी। देखो उधर क्योंकि फुल्ली कंप्लीट नहीं हुआ, फिर भी ट्रेन तो चल सकेगा हाफलोंग तक। तो कुछ दिनों के बाद ये ट्रेन छोड़ दिया जाएगा, मतलब आ जाएगा बदरपुर से यहाँ तक। सो मुर्गी खाना घर में इस खुशी में। तो आज तो बेचारी काफी जा रहा है, लेकिन वीडियो बनाने के लिए कुछ टॉपिक नहीं मिल रहे है मुझे। तो यहाँ से मतलब ये जो ट्रेन है ना वो हेल्पर ट्रेन ना, क्या बोलते हैं उसको। और ये जो ट्रेन आने वाला 2 दिन रहेगा, उसके बाद चला जाएगा बोल रही है। वो जो मशीन करा है ना उधर बड़ा सा, उसको भी साथ में लेके जाएगा। सब कुछ होने वाला है, सब कुछ रेडी, मतलब अभी काम कर रही है। तो कुछ दिनों के बाद सब क्लियर हो जाएगा शायद। उसके बाद तो फिर से ट्रेन चलने लगेगा। सो गाइस कुछ दिनों के बाद मैं अपडेट दे देगा। जो टिकट काटने की जरूरत नहीं है फिर भी। और हाफलोंग क्रॉस करने सकेगा सिलचर से, नहीं बदरपुर से यहाँ चल सकते हैं। उसके बाद ही यहाँ से फिर बाई रोड जाना पड़ेगा। उसके बाद फिर मायबंग से ट्रेन अलग से पकड़ने मिलेगा तो गुवाहाटी जाने के लिए। सो डायरेक्ट ट्रेन नहीं मिलता अभी गुवाहाटी जाने के लिए। बीच में जो टाउटू आजा बोल के एक स्टेशन है, उसमें एक खराब ऐसे सुना था। सो वो भी जल्दी ही ठीक हो जाएगा तो बोल रहा था। वहाँ ब्रिज बनाएगा, ऐसे ब्रिज बनाएगा बोल रहा था वो लोग। तो लंबर सुना अरे
karang sadu bai Không ai bị tên sơn đây. Tên không ai. Để một đống qua không nguyên ha. Ibu mungkin ada ya pak? TikTok है सब TikTok क्लास में पाया था so येलो हो गया स्ट्रेन ये कलर ठीक है मेरे ख्याल से लेकिन चला ना कलर so अभी ट्रेन तो सब उठा दिया है बस इसको लेके जाना बाकी है टॉयलेट तो पूरा टूट गया पानी भरा हुआ है इधर ग्लास भी ठीक है सो देखो यहाँ पानी पूरा ये टॉयलेट देख रुपया ओ इधर का भाई रोडो इसके अंदर में फूल है मोटर बनते बनते हैं सो ट्रेन का कंडीशन देख लो ये पूरा वो स्टैम हो गया वो क्लास बाइक और वो bun hasha ter ben terse oh gura jikung mula gura jadi sini ka falang boda utun sala odi jana la raste jana mu sera kum le ha jana kum sera double mouth Aku pindah sekali. So guys, if you have any doubt and queries about the railway station, you can comment down or you can contact me in Facebook and all. You can मतलब वहाँ पूछ सकते हो क्योंकि मुझे ज़्यादा वॉइस में एक्सप्रेस करना नहीं आता सो उसकी वजह से कमेंट में लिख देगा अगर मतलब कुछ डाउट्स वगैरह रहने से सो गाइस आज का वीडियो मेरा इधर ही ख़त्म होता है सो अभी जाने का वक्त हो गया है मेरा क्योंकि हम लोग अभी 37 किलोमीटर घर में जाने लगता है तो उसी की वजह से अभी शाम का 4 बज चुका है सो अभी रात होने से पहले चला जाएगा लाल तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा गाइस एंड ऑल्सो बेल आइकन को प्रेस कर दो वैसे मैं ट्रैवलिंग का वीडियोस बनाता हूँ लेकिन आप लोगों के लिए मैंने ऐसे आ गया था जो मतलब कोई पूछ रहा था ना इसके रेलवे के बारे में उसी की वजह से तो थैंक यू फॉर वॉचिंग Horong Shangajo Bere Banjan Shaugari ni Nikenu